ये रिपोर्ट है, ये इसी से ठीक हो जाए। अच्छा इसी से ठीक हो जाएगा, ये तीनों काम करो इसी से ठीक हो जाएगा। एक मिनट, किसी को भी खांसी है, जितनी मर्जी पुरानी खांसी है, 2 कप पानी लो, 10 बादाम लो, 10 छुहारे लो, इसको ग्राइंड कर लो और 2 कप पानी में डाल दो। 1 बड़ा चम्मच हल्दी मिलाओ और 2 बड़े चम्मच उसमें गुड़ मिलाओ। उसको इतना पकाओ वो एक कप रह जाए। इस को एक चम्मच सुबह दोपहर शाम मुंह में चबा के, अच्छी तरह इसको चबा के खा लो। 1 हफ्ता पूरा करो, इंशाल्लाह ये बेहतरीन इलाज है। 1 मिनट, बुखार है, टाइफाइड किसी को, मेरे मोहतरम भाइयों,